झांसी से एक हैरान करने वाला वीडियो सामने आया है। अंडमान एक्सप्रेस के कोच में एक यात्री ने जब वेंडर से सिर्फ इतना कहा कि खाना बहुत महंगा है तो वेंडर बौखला गया। उसने गुस्से में आकर यात्री को बेल्ट से बेरहमी से पीटना शुरू कर दिया। अन्य यात्रियों ने बीच बचाव कर किसी तरह पीड़ित को बचाया। मारपीट का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। रेल प्रशासन ने घटना की जांच के आदेश दे दिए हैं। वहीं रेलवे पुलिस आरोपी वेंडर की तलाश में जुट गई है। अब बड़ा सवाल ये है कि ट्रेन यात्रियों की सुरक्षा की जिम्मेदारी आखिर कौन लेगा।